नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एसएससी सीजीएल 2020 टीयर थर्ड के रिज़ल्ट के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, आप सभी को, अगर आप सभी हमारे चैनल पर नए हैं तो किसी प्रकार की जॉब अपडेट, वैकेंसी अपडेट, रिज़ल्ट अपडेट पाने के लिए हमारा चैनल निटिजन ट्यूटर सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़ जाएं ताकि आने वाली कोई भी न्यू अपडेट आप तक पहुंच सके। तो आइए हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि SCHSL टायर 2 डिस्क्रिप्टिव जो आपका हुआ था उसका रिज़ल्ट भी आपका आ चुका है। अब बात आती है CGL 2020 टीयर थर्ड का रिज़ल्ट कब आएगा और कब इसका टाइपिंग टेस्ट होगा। तो दोस्तों, आपका जो टीयर थर्ड का रिज़ल्ट है वो जुलाई के मिड तक रिज़ल्ट जारी कर दिया जाएगा, यानी रिज़ल्ट आपका जुलाई में ही आएगा और मिड तक आपका जारी कर दिया जाएगा, या तो फर्स्ट वीक में या फिर सेकंड वीक में, लेकिन आएगा जुलाई में ही। और दोस्तों, आपको बता दें कि मैक्सिमम 28,000 बच्चों को वो लोग डीवी और टाइपिंग के लिए बुलाएंगे। और दोस्तों, आपकी जो टाइपिंग टेस्ट होता है वो CHSL के मुकाबले CGL का इजी होता है। तो जैसे कि हमने कट ऑफ का भी वीडियो बना रखा है CGL 2020 टीयर थर्ड, अगर आपके मार्क्स उस कट ऑफ के लमसम आ रहे हैं तो आप अपने टाइपिंग टेस्ट की तैयारी शुरू कर दें। लेकिन अगर आप रिज़ल्ट आने के बाद भी करेंगे तो भी आपको इतना टाइम मिलता है कि आप टाइपिंग की तैयारी कर लोगे, क्योंकि एग्ज़ाम इतना डिफ़िकल्ट नहीं होता। CHS का ज़्यादा हार्ड होता है आपका टाइपिंग, CGL का इतना हार्ड नहीं होता है। लेकिन फ़िलहाल आपके पास वेट करने के लिए 1 महीना है, यानी पूरा जून आपको वेट करना है। रिज़ल्ट आपका मई के सेकेंड वीक तक ही आएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमें यही अपडेट देनी थी। अपडेट पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी और अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर हमसे जुड़े रहें। धन्यवाद।